तो आपको क्या पता है, इस पूरे वर्ल्ड में इंडिया एक ऐसा लौता देश है जहाँ पे सबसे ज़्यादा ट्रैक्टर बनाया जाता है, क्योंकि इंडिया में खेती बाड़ी को ज़्यादा ध्यान दिया जाता है। तो इसलिए ट्रैक्टर भी इंडिया में सबसे ज़्यादा बनाया जाता है और एक्सपोर्ट भी होता है। नंबर 2, इंडिया मोटर बाइक बनाने में इस पूरे वर्ल्ड में सेकेंड पोजीशन में है। नंबर 3, इंडिया मोटर गाड़ी बनाने में इस पूरे वर्ल्ड में 6th पोजीशन में है।